मैं डॉक्टर पंकज मार्टिन, शीतलामाई, घमापुर, जबलपुर। आज हम कफ खांसी के बारे में जानेंगे। कफ खांसी एक सामान्य लक्षण है जो कई बीमारियों में देखा जा सकता है। मुख्यतः कफ 7 प्रकार के होते हैं। ड्राई कफ, सूखी खांसी कफ रहित, वेट कफ, गीली खांसी जब कफ निकले, अक्यूट कफ जब खांसी 8 सप्ताह से कम की हो, क्रॉनिक कफ जब खांसी 8 सप्ताह से अधिक हो, पैरामॉक्सिमल कफ जब अचानक तीव्र खांसी आए, न्यूरोजेनिक कफ जब तंत्र की समस्या हो यानी कि न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर पर, एवं अंत में एलर्जिक कफ, एलर्जी के कारण खांसी आए। कफ खांसी मुख्यतः इन कुछ बीमारियों में प्रायः देखा जा सकता है, या यूं कहें कि ये इसका एक कारण है। कॉमन कोल्ड एंड फ्लू, एलर्जी, अस्थमा, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, सीओपीडी, फेफड़ों में अवरुद्धता के कारण, गर्ड, पाचन विकार और एसिडिटी के कारण, स्मोकिंग, धूम्रपान एवं टीबी, ट्यूबरकुलोसिस के कारण। प्रिकॉशन, बचाव के लिए कुनकुना जल, लूक वार्म वाटर का इस्तेमाल करें, रेफ्रिजरेटर में रखे पदार्थ एवं पेय का सेवन ना करें, विंटर सर्दियों में अपना विशेष ख्याल रखें, खासकर एक विशेष वर्ग के लोग, बच्चे एवं वृद्ध जिनकी इम्यूनिटी कम एवं क्षीण होती है, वे अपना ख्याल बराबर रखें। कफ खांसी के इलाज के लिए दवाएं जो इस्तेमाल होती हैं, एंटीहिस्टामिन, कफ एक्सपेक्टोरेंट, कफ सप्रेसेंट, एंटीबायोटिक्स, इनहेलर्स दिया जाता है। पर मेरी यह सलाह है कि इलाज स्वयं ना करके डॉक्टरी परामर्श ले, जांच कराएं, नियमित दवा खाएं ताकि कफ आगे चलकर घातक रूप धारण ना करे। धन्यवाद।